इधर मैं स्लाइम लाया, आप देख सकते हो। आपको ये मोबाइल में पीला कलर का दिख रहा होगा, रियल में ये ऑरेंज कलर का। चलो गाइस अभी इसको ओपन करते हैं। चलो गाइस, ओ ये क्या है, ये क्या है? ओ ये मरमेड है। ओ ये तो एक लिटिल क्यूट मरमेड है। वाह, इसके हेयर पे तो एक फ्लावर भी लगा हुआ है। वाह, चलो अभी इसको ढक्कन लगाते हैं। चलो अभी इस मरमेड को निकालते हैं। वो इसके आंख पे पूरा स्लाइम लगा हुआ है। तो फाइनली गाइस मैंने इसके आंख से पूरा स्लाइम निकाल दिया है। और ये कितनी प्यारी है, इसके सर पे एक फ्लावर लगा हुआ है। वाह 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 वाह, इसके बाल भी कितने क्यूट है, बहुत अच्छी है ये। चलो अब इसको डब्बे में रख देती हूँ। चलो मैंने रख दिया है। चलो ये प्यारी दिख रही है। और ये देखो हमारा स्लाइम। वाह, ओ मेरे फिंगर आ गए इस पे। वाह, ओ ये तो बड़ा मजेदार है। वाह वाह, I'm a little teapot, pull me out। ये मेरा फेवरेट सॉन्ग है, तो मालूम है क्या, इसलिए मैं गाती है। I'm a little teapot, pull me out। ही चलो अभी वीडियो बना रहे हैं हम, गाना नहीं गाने का। फेस, चलो फेस फेस फेस, गोल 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 वाह, ये स्लाइम बहुत ही अच्छा है। वाह, ओ ये कितना बड़ा हो रहा है, बड़ा हो रहा है, बड़ा हो रहा है। तो कम ही नहीं हो रहा, तो मतलब डबल का डबल हो रहा है, मतलब ये। वाह, ये बहुत बड़ा होता जा रहा है। हाँ, अरे अरे अरे, ये तो मेरे हाथ पे पूरा चिपक गया है। तो चलो गाइस अभी मैं भर देती हूँ, बहुत देर मैंने खिलाई अभी। चलो रख देते हैं हम। चलो गाइस अब रख देते हैं अभी। और देखो गाइस,
ढक्कन इधर डाला तो ये डोनट जैसा ही हो गया। चलो अब इस मरमेड को इसमें डाल दो। चलो चलो भाई, चलो चलो। तो बहुत देर हो गई इसको लाके, बहुत देर हो गई। चलो अभी मैं मेरे ड्रॉर में रख देती हूँ इसको। चलो मैंने रख दिया। आज का वीडियो आपको कैसे लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं। बाय गाइस, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।